हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है मेरे चैनल स्मार्टफोन का कीड़ा में। जैसे कि आपने मेरा थंबनेल देखा ही होगा, मैं जो एमआई डुअल ड्राइवर ईयरफोन है उसका गिव अवे करने जा रहा हूँ। तो इसके कुछ सिंपल रूल हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको मेरी चैनल को करना है सब्सक्राइब, फिर आपको करना है मेरे चैनल को लाइक, और उसके बाद एक प्यारा सा कमेंट मार दीजिएगा। और फिर जो सबसे मेन है शेयर करने के कुछ रूल हैं। मतलब जैसे आप शेयर करेंगे तो मुझे इम्प्रेशन का पता चल जाता है यूट्यूब पे, तो मैं उस हिसाब से ही गिव अवे करूँगा। जितने ज़्यादा शेयर जो इंसान करेगा मैं उसी को गिव अवे करूँगा, और फिर उसी को मिलेंगे एमआई डुअल ड्राइवर ईयरफोन। तो मैं आपको ईयरफोन की कुछ खासियत बता देता हूँ। शेयर करने पर ही मिलेंगे। जो ये देखिए ईयरफोन ऐसा है, ये मैग्नेटिक है और माइक भी है, और जो लेटेस्ट 3.5 mm जैक है वो सपोर्ट करता है। और ये पबजी खेलने के लिए बहुत अच्छा है, या गाने सुनने के लिए भी। तो जैसा आप देख सकते हैं, ये डुअल ड्राइवर सपोर्ट करता है कि इंसान लेफ़्ट से आएगा या राइट से आएगा पबजी में, मतलब या फिर गाने में बेस राइट लेफ़्ट ऐसे सब पता चलता है। वी सेफ है, और जो है मतलब आसपास की आवाज़ हटा देता है। और मैग्नेटिक ईयरबड है, मतलब ये मैग्नेट के थ्रू चिपक जाते हैं, आप जानते हैं। और ये टेंगल फ्री है, मतलब ये आप अगर फोल्ड भी कर देंगे तो ये फोल्ड नहीं रहेंगे, ये फिर से सीधे हो जाएंगे। तो इसकी और कुछ खासियत, इसमें माइक है, 3.5 mm का जैक है। जो ड्यूअल ड्राइवर है वो 10 और 8 है। जो नॉइज़ कैंसलेशन है वो बाहर की आवाज़ को कैंसिल कर देता है। ये मैग्नेटिक है और टेंगल फ्री है। तो आपको जैसा कि रूल मालूम ही है, जो सबसे ज़्यादा शेयर करेगा उसी को ये एमआई डुअल ड्राइवर दिए जाएंगे। और कमेंट में ज़रूर कमेंट करना है, क्योंकि उस हिसाब से भी पता चलेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप शेयर करेंगे तो मैंने आपको जैसा कि बताया, और कमेंट मारेंगे। कमेंट से क्या है, मुझे आपका नाम पता चल जाएगा। इम्प्रेशन में मुझे सिर्फ इम्प्रेशन पता चलेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।